पहले मुझे लगता था जितने लोगों के पास भी टैक्सीज़ हैं या टैक्सी चलाते हैं और वो ट्रैफिक में जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ब्रेक मारते हैं। तो मैंने इसको नोटिस नहीं किया था। फिर मैंने नोटिस किया कि यार ये कुछ ख़ास गाड़ियां हैं, मॉडल्स हैं, उनका मसला है। अभी तक आप लोगों ने नोटिस नहीं किया होगा, लेकिन अभी जो मैं बताने वाला हूँ आप भी नोटिस करोगे। जिनके पास भी कैमरी गाड़ी है, स्पेशली टैक्सीज़ में, और वो उसका ब्रेक दबाते हैं तो वो ब्रेक जो लाइट्स होते हैं वो ऐसे ऑन नहीं होते, वो 3 दफ़ा ब्लिंक करते हैं और फिर ऑन होते हैं। तो अगर आप ट्रैफिक में रात के टाइम किसी भी कैमरी या इनोवा के पीछे फंस गए, तो अभी आप इमेजिन करो उसने 2 दफ़ा ऐसे ब्रेक दबाया तो उसकी लाइट्स 6 दफ़ा ब्लिंक करती है। भाई आप घर पहुंचते पहुंचते अंधे हो जाते हो, बहुत ज़्यादा आंखों में चुभती है वो लाइट। तो बहुत अवॉइड करता हूँ रात को इनके पीछे जाने से। मैं हमेशा लाइन चेंज कर देता हूँ या इनके आगे निकल जाता हूँ, लेकिन इनके पीछे अगर आप रात में ट्रैफिक में फंस गए, घर पहुंचते पहुंचते अंधे हो जाओगे। आई एम श्योर अभी आप नोटिस करोगे। थैंक यू।